Then the next topic is evidence of applicability of Lewis model from different countries. First is the case of Vietnam. In this we can see that there is a study which says that Vietnam still enjoys a supply of surplus labor from the agriculture sector with cheaper prices to the non-agriculture sector that offers relatively higher productive industries. It is also confirmed that there is still a diverging real wage rate gap between the two sectors. Vietnam mein jo Lewis model hai wo applicable hai kyunki wahan pe abhi bhi supply of surplus labor from the agriculture sector available hai at cheaper rate from the non-agriculture sector. Theek hai? Aur to the non-agriculture sector jo ki relatively higher productive industries hoti hai aur wage gap bhi wahan pe exist karta hai. Then the second is the case study of South Africa. It says that Lewis dual economy model can be applied to economies of Africa to better understand the role that the in-between sector has played in Africa's recent growth. The recent and significant decline in the employment share in the agriculture in most African countries has been accompanied by small and medium-sized enterprises in the manufacturing, transportation, construction and wide range of services. Africa mein bhi ye jo Lewis model hai ye applicable hai. वहाँ पे भी जो surplus labor exist करता है, जो in-between sector है, वो responsible है. जो traditional sector है, वहाँ से movement के लिए, वहाँ से traditional sector में जो surplus labor exist करता है, वो move करता है to the modern sector और industrial sector के growth में वहाँ पे help करता है. Then we will study some basic features about the India case of India. ठीक है. Migration of workforce in India is characterized by a shift of predominant share of labor from agriculture to manufacturing and service sector. यहाँ पे migration जो होता है India में of the workforce, यहाँ का basic characterization क्या है कि shift of the predominant share of labor, majority share of the labor from the agriculture to the manufacturing and the service sector. यहाँ पे shift होता है, movement होता है labor का from the agriculture to the manufacturing and the service sector. Agriculture sector did not grow as fast as service sector and industrial sector, and there is substantial amount of labor transition from the agriculture to the service and the industrial sector. Growth rate of service sector and industrial sector in India mein tezi se hui. Agriculture sector utna tezi se grow nahi kiya. Isse karan kya hua? There is substantial amount of labor transition from the agriculture sector to the service and the industrial sector. During 2004-05 and 2009-10, there has been a remarkable and historic shift in the rural wages due to spillover effect of MNREGA, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, higher participation in the education and farm mechanization. ठीक है, 2004-05 और 9-10 में rural wages में इस shift आया. Rural wages जो है वो कंपैरेटिवली हाई हो गए ड्यू टू द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट और हायर रूरल पॉपुलेशन जो है उसका हायर पार्टिसिपेशन होने लगा एजुकेशन में और फार्म मैकेनाइजेशन में. ये पुश फैक्टर्स कंसीडर किए जाते हैं. हाँ, और पुल फैक्टर्स क्या थे यहाँ पे? पुल फैक्टर्स इंडिया में उतने स्ट्रॉन्ग नहीं रहे जो कि अर्बनाइज सेक्टर की कोई ऐसे फीचर्स पुल फैक्टर्स क्या हुए अर्बनाइज सेक्टर या इंडस्ट्रियल सेक्टर के ऐसे कोई फीचर्स जो कि लेबर को अपनी तरफ खींच रहे हैं अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं. इट कैन बी मच स्ट्रॉन्गर इफ़ इंडिया एम्बार्क्स ऑन अ पीरियड ऑफ सस्टेन हाई ग्रोथ एंड लेबर रिफॉर्म्स. पुल फैक्टर्स इंडिया में उतने स्ट्रॉन्ग नहीं रहे. ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते अगर इंडिया में सस्टेन हाई ग्रोथ ऑफ द इंडस्ट्रियल या मॉडर्नाइज सेक्टर होती विथ द लेबर रिफॉर्म्स. ये कुछ इंडिया में ड्रॉबैक्स रहे जिससे कारण कि पुल फैक्टर्स इंडिया में उतने इफेक्टिव नहीं रहे. द डिस्पैरिटीज इन इनकम ऑफ द एग्रीकल्चर एंड द नॉन एग्रीकल्चर बिकेम द मेजर पुल एंड द पुश फैक्टर्स फॉर द लेबर माइग्रेशन. यहाँ पे
जो मेन फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हुए फॉर द माइग्रेशन ऑफ द लेबर फ्रॉम द एग्रीकल्चर टू द नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर या एग्रीकल्चर सब्सिस्टेंस सेक्टर टू द इंडस्ट्रियलाइज्ड मॉडर्न सेक्टर, वो था द डिस्पैरिटीज इन इनकम ऑफ द टू सेक्टर, द वेज गैप एज प्रेजेंट बिटवीन द टू सेक्टर्स. जो दोनों सेक्टर्स में वेज गैप प्रेजेंट रहा वही मेजर रिस्पॉन्सिबल रहा मूवमेंट ऑफ द लेबर फ्रॉम द एग्रीकल्चर सेक्टर टू द नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर. अंडर इम्पॉर्टेंट फीचर रिस्पॉन्सिबल फॉर द माइग्रेशन ऑफ द लेबर फ्रॉम द एग्रीकल्चर टू द अदर सेक्टर इज द साइज ऑफ द लैंड. साइज ऑफ द लैंड कुछ स्टडीज में ऐसा भी पाया गया कि साइज ऑफ द लैंड जो है वो जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती गई, जैसे जैसे फैमिलीज एक्सपैंड होती गई, वैसे वैसे साइज ऑफ द लैंड रिड्यूस होती गई. और ये भी एक मेजर फैक्टर रहा माइग्रेशन ऑफ द लेबर इन इंडिया में. स्मॉल साइज होल्डिंग्स विथ लार्ज नंबर ऑफ वर्किंग पॉपुलेशन रिड्यूस द एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी. स्मॉल साइज ऑफ लैंड होल्डिंग थी, उसी पे ज़्यादा वर्क, ज़्यादा पॉपुलेशन डिपेंडेंट थी, उसी पे ज़्यादा पॉपुलेशन वर्क कर रही थी, जिसके कारण एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी यहाँ पे इंडिया में रूरल सेक्टर में रिड्यूस होने लगी. यानी कि जो लेबर जितने रिक्वायर्ड थे उससे ज़्यादा वहाँ पे एम्प्लॉयड थे, और उसके कारण जो सरप्लस लेबर था वहाँ पे वो जनरेट हो गया, जिसके कारण सरप्लस लेबर जो है वो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी में उसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था. जब हम इंटर स्टेट कंपैरिजन करते हैं तो हम पाते हैं कि रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन इन सम ऑफ द स्टेट्स हैज़ जनरेटेड वास्ट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज अब्सॉर्बिंग सरप्लस लेबर फ्रॉम रूरल एरियाज. जब इंटर स्टेट कंपैरिजन करते हैं तो कुछ स्टेट्स में रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, कुछ स्टेट्स जो हैं वो बैकवर्ड ही रह गए. उसका रीज़न क्या हुआ कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ स्टेट्स मूव कर गए, उन्होंने जो सरप्लस लेबर जनरेट हो रहा था इन द रूरल एरियाज ऑफ द बैकवर्ड स्टेट्स या कुछ स्टेट्स में, उनके लिए उन्होंने एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट की, जिसके कारण लेबर जो है वो ट्रेडिशनल सेक्टर से मूव करने लगा मॉडर्न सेक्टर में, और वो वहाँ पे एब्जॉर्ब होने लगा. ठीक है, नेक्स्ट वी विल स्टडी व्हाट आर द क्रिटिसिजम्स ऑफ दिस मॉडल. Although this model has very important contribution in studying the development theories, it is criticized for some of its assumptions. जो इसने कुछ assumptions made किए हैं उसके लिए इसका criticism भी होता है. क्या criticisms हैं? First point, capital accumulation. What will happen if the profit is reinvested in labor saving capital equipment? अगर जो प्रॉफिट जनरेट हो रहा है वो री इन्वेस्ट होता है ऐसे फीचर्स में जिसमें कि लेबर सेविंग कैपिटल इक्विपमेंट, यानी कि ऐसी टेक्नोलॉजी ला दी जाती है जिसमें कि लेबर का यूज़ कम हो जाता है, लेबर की ज़रूरत कम हो जाती है, तो फिर क्या होगा. ठीक है, और सेकेंड प्रॉब्लम इज़ दैट दिस मॉडल एज्यूम्स दैट ऑल द प्रॉफिट इज़ री इन्वेस्टेड. ये मॉडल एज्यूम करता है दैट ऑल द प्रॉफिट विच इज़ जनरेटेड इज़ री इन्वेस्टेड अगेन, एंड दिस इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेल्फ सस्टेनिंग ग्रोथ. ठीक है, तो हम इसको देखते हैं पहले. दिस मॉडल एज्यूम्स दैट द रेट ऑफ लेबर ट्रांसफर, एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन एंड आउटपुट एक्सपेंशन डिपेंड्स ऑन द रेट ऑफ कैपिटल एक्युमुलेटेड इन द मॉडर्न सेक्टर. जो भी कैपिटल एक्युमुलेट हो रहा है मॉडर्न सेक्टर में, दैट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द लेबर ट्रांसफर, एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन एंड आउटपुट एक्सपेंशन. रेट ऑफ कैपिटल एक्युमुलेशन डिपेंड ऑन द लेवल ऑफ प्रॉफिट. क्या रेट होगा कैपिटल एक्युमुलेशन में? वो लेवल ऑफ प्रॉफिट पे डिपेंड होगा. ग्रेटर द लेवल ऑफ प्रॉफिट, ग्रेटर द रेट ऑफ कैपिटल एक्युमुलेशन. हायर द प्रॉफिट, हायर विल बी द रेट ऑफ कैपिटल एक्युमुलेशन. बट देयर आर टू मेजर प्रॉब्लम्स विद दिस प्रोसेस. व्हाट? फर्स्ट, व्हाट विल हैपन इफ द प्रॉफिट इज री इन्वेस्टेड इन लेबर सेविंग कैपिटल इक्विपमेंट. अब क्या होगा कि अगर प्रॉफिट जो जनरेट हो रहा है उसको री इन्वेस्ट कर दिया गया लेबर सेविंग कैपिटल इक्विपमेंट में, इन दिस केस आउटपुट एंड प्रॉफिट विल एक्सपैंड बट एम्प्लॉयमेंट विल नॉट एक्सपैंड. इससे क्या होगा कि नई टेक्नोलॉजी, नई मैकेनाइजेशन, नई चीज़ें लगाने से, नई डिपेंडेंसी ऑन द टेक्नोलॉजी, उससे क्या होगा कि आउटपुट और प्रॉफिट जो है वो एक्सपैंड हो जाएगा लेकिन एम्प्लॉयमेंट एक्सपैंड नहीं होगा. जो सरप्लस लेबर यहाँ पे मॉडर्न सेक्टर में एब्जॉर्व हो रहा था वो एब्जॉर्व नहीं होगा. हेंस ओनर्स ऑफ द कैपिटल विल बी रिचर एंड रिचर, लीविंग रूरल पुअर
पीपल पुअर, जो ओनर्स ऑफ द कैपिटल है उनका प्रॉफिट बढ़ जाएगा, उनका आउटपुट बढ़ जाएगा, वो और रिच हो जाएंगे, और जो रूरल पीपल हैं उनके लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं जनरेट हो रही हैं, इस कारण से वो पुअर के पुअर ही रह जाएगा। GNP विल इंक्रीज बट एग्रीगेट सोशल वेलफेयर विल नॉट इम्प्रूव। GNP इन किसी भी देश की बढ़ जाएगी लेकिन उससे सोशल वेलफेयर नहीं इम्प्रूव होगा क्योंकि एम्प्लॉयमेंट नहीं जनरेट हो रहा है। द सेकेंड प्रॉब्लम इज डैट दिस मॉडल एज्यूम्स ऑल प्रॉफिट इज री इन्वेस्टेड। जितना भी प्रॉफिट जनरेट हो रहा है ये मॉडल एज्यूम करता है कि वो री इन्वेस्ट हो जाता है। बट देयर इज पॉसिबिलिटी डैट इफ़ बिजनेस एनवायरमेंट इज नॉट ऑप्टिमिस्टिक विद इन द इकोनॉमी देयर मे बी कैपिटल फ्लाइट। कैपिटल फ्लाइट क्या होती है? आप अपना पैसा री इन्वेस्ट ना करके उसको कहीं पर बैंक में डिपॉजिट कर दें। एंटरप्रेन्योर मे डिपॉजिट द प्रॉफिट्स इन सम फॉरेन बैंक। इन दिस सिचुएशन देयर इज नो चांस ऑफ एक्सपेंशन ऑफ द आउटपुट एंड एम्प्लॉयमेंट अकॉर्डिंग टू द प्रेडिक्शन ऑफ द मॉडल। इस केस में देयर विल बी नो चांस ऑफ द एक्सपेंशन ऑफ द आउटपुट एंड एम्प्लॉयमेंट, जैसा कि ये मॉडल प्रेडिक्ट करता है। देन सेकेंड पॉइंट ऑफ क्रिटिसिज्म इज सरप्लस लेबर। रिगार्डिंग द सरप्लस लेबर, लेविस अज्यूम्ड दैट देयर इज सरप्लस लेबर इन द रूरल इकोनॉमी एंड फुल एम्प्लॉयमेंट इन द अर्बन सेक्टर। लेविस थ्योरी क्या एज्यूम करती है? कि सरप्लस लेबर सबसिस्टेंस सेक्टर, रूरल सेक्टर, ट्रेडिशनल सेक्टर में प्रेजेंट है और फुल एम्प्लॉयमेंट इन द अर्बन सेक्टर है। अर्बन सेक्टर फुली एम्प्लॉयड है, इसलिए वो जैसे ही लेबर यहाँ से सरप्लस लेबर मूव होता है उसको एब्जॉर्व कर लेता है, उसका एम्प्लॉयमेंट वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज जनरेट हो जाती है। बट मैनी रिसर्चर्स हैव शोन दैट देयर इज लिटिल जनरल सरप्लस लेबर इन द रूरल लोकेशन। कई रिसर्चर्स ने ऐसा भी शो किया है कि ऐसा नहीं होता है कि हर रूरल सेक्टर में सरप्लस लेबर होता है। बहुत सेक्टर्स ऐसे रूरल ट्रेडिशनल सेक्टर हैं जहाँ की सरप्लस लेबर प्रेजेंट नहीं होता है, और अगर सरप्लस लेबर ही नहीं प्रेजेंट होगा तो ये थ्योरी वहाँ पे काम नहीं करती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट इज कम्पिटिटिव लेबर मार्केट इन द मॉडर्न सेक्टर। लेविस मॉडल एज्यूम्स कम्पिटिटिव लेबर मार्केट इन द मॉडर्न सेक्टर। लेबर मार्केट जो मॉडर्न सेक्टर में है वो कम्पिटिटिव होता है, लेविस का ये एजम्पशन है। द इम्प्लीकेशन ऑफ दिस एजम्पशन इज दैट सप्लाई ऑफ लेबर इज़ परफेक्टली इलास्टिक। हमने एजम्पशन में इसको देखा था कि जो सप्लाई ऑफ द लेबर है वो परफेक्टली इलास्टिक होती है। बट हिस्टोरिकली इट हैज़ बीन ऑब्जर्व दैट देयर इज टेंडेंसी ऑफ कंटिन्यूस राइजिंग वेज लेवल इन ऑलमोस्ट ऑल डेवलपिंग कंट्रीज ड्यू टू इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स सच एज यूनियन बार्गेनिंग पावर, सिविल सर्विसेज वेज स्केल, मल्टी नेशनल कंपनीज, हायरिंग प्रैक्टिसेज एक्सेट्रा। हमने यहाँ पे एजम्पशन में देखा कि मॉडर्न सेक्टर जो है वो कम्पिटिटिव होता है और उसमें लेबर सप्लाई जो है वो परफेक्टली इलास्टिक होती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ द यूनियन बार्गेनिंग पावर, लेबर का भी बार्गेनिंग पावर होता है, ऐसा देखा गया है कि उनके जो वेजेस होते हैं वो कंटिन्यूसली राइज करते हैं, कंटिन्यूसली इंक्रीजिंग होते हैं। इस कारण से अगर लेबर सप्लाई परफेक्टली इलास्टिक नहीं है तो ये थ्योरी वहाँ पे, जैसा लेविस ने एक्सप्लेन किया है उस तरह से ये वर्क नहीं करेगी। दीज आर द सम क्रिटिसिजम्स ऑफ द लेविस मॉडल ऑफ अनलिमिटेड सप्लाईज ऑफ लेबर। थैंक यू।